ये देखें जी, ये एक एक्ट्रेस है 6 सिलेंडर, ठीक है। ये 6x6 है। ये इसमें डबल का गियर है। इसकी वीडियो 1-2 दिन पहले मैंने डाली है, ठीक है। परफॉर्मेंस की इसकी जाके 6 चेक किया था, डबल गियर। इसमें जब हम डबल गियर चेक करके वहाँ से निकले तो इंजन में एक साउंड आने लग गया, ठीक है। और इसका नंबर 3 और नंबर 4, नंबर 3 जो 63 पे था पिस्टन कंप्यूटर से पास करवाया, और नंबर 4 66 पे था, जिसकी वजह से दोनों पिस्टन खोले, उसके रिंग स्लिप डाले, मगर ये आवाज़ नहीं गई। इसको फ़िल्टर ये ऊपर वाला लगा हुआ था, ये कैंसिल करके अब इसके इधर फ़िल्टर लगे हैं लगाने। ये देखें कायदे लगा दिए हैं। और इसको सलेंसर जो है ऊपर खड़े वाला सलेंसर लगा हुआ था, ठीक है, वो कैंसिल करके इसमें जो सलेंसर है वो भी नीचे का लगा दिया है, ठीक है। ये देखें ये वाला, ठीक है। और इसमें एक आवाज़ है, आपको वो आवाज़ सुनवाते हैं और फिर आपको लेके चलते हैं फॉल्ट की तरफ, किसका भी फॉल्ट का है। ये गुब्बारा उठा हुआ है, मैं जा रहा हूँ गाड़ी स्टार्ट करने। ये गाड़ी के ऊपर ये देखें आप, कैबिन उठा हुआ है, और ये मैं अंदर घुसा, गाड़ी के मीटर की तरफ तवज्जो दें। ये देखें, ये देखें गाड़ी का साउंड चेक करें, आपको सही लोकेशन पे लेके चलते हैं। और ये देखें इधर, ये कंप्यूटर पास में जो ये डीजल पंप है नंबर 3 वाला बिल्कुल ठीक आया है, ये सही है। मगर ये इसमें साउंड है, ये देखें जब इसकी वायर लगा देते हैं ना डीजल पंप की, तो इसमें से साउंड आने लग जाता है।
चलना है, साइड पे जाके बात करते हैं। ये देखें जी, इसका सलेंसर खोला था, साउंड बहुत ज़्यादा था, ठीक है, जिसकी वजह से आपको समझ नहीं आई होगी। यानी जब इसका सलेंसर खोला तो इसमें एक पटाखे की आवाज़ थी बहुत ज़्यादा, नंबर 3 में। जब मैं इसकी ये वायर ऊपर से तुरंबे की लगाता था तो इधर पटाखे की आवाज़ है, और जब ये निकाल देता था तो आवाज़ ख़त्म हो जाती थी, ठीक है। इसकी वजह से ये गाड़ी बिकने लगी थी, बिकते बिकते कैंसिल हो गई है, ठीक है। इस गाड़ी की जो सौदा हुआ था वो 2,40,000 रियाल में हुआ था, ठीक है, 6x6 का। ये 6 मॉडल है गाड़ी, और ये इसमें फ़ाल्ट था जिसकी वजह से वो बोला भी इसके इंजन में फ़ाल्ट है और ये वो है। तो जब कंप्यूटर फास्ट करवाई तो कंप्यूटर में ये सारे तुरुम्बे और बखा होके आ रहे हैं, और बाद में वो बोला भी इसके हेड में, इसके इस पिस्टन में फ़ाल्ट है। तो पिस्टन खोला गया, अंदर से कुछ नहीं निकला। हेड भी हम लोगों ने दूसरा ला के फाउंड्री से नया डाला, यानी यूज़ वाला, मगर फाउंड्री से ला के इसका हेड निकाल दे, चाहे हेड फटा हुआ, क्योंकि ऐसी जो आवाज़ आती है जब हेड फटता है तो उसके बाद में ऐसी आवाज़ आती है, ठीक है। अगर हेड आपका फटा हुआ हो तो ऐसी आवाज़ आती है। तो मगर ये फ़ाल्ट एक डीजल पंप का निकला। बाद में ये डीजल पंप हम लोगों ने एहतियातन, कंप्यूटर वाले ने ठीक बताया, मगर हमने निकाल के ये डीजल पंप जो है ये डीजल पंप वाले के पास भेजा, मगर वहाँ से भी उसने रिपेयर करके दिया। वापस आया तो दोबारा लगाया, फिर यही आवाज़ थी। जब हम लोगों ने ये तार खोला तो पता चला कि ये इसी वजह से ये आवाज़ है नंबर 3 में, ठीक है। अगर इसकी वायर खोल देते हैं तो आवाज़ देता है, और अगर वायर लगा देते हैं तो आवाज़ देता है, सॉरी, और अगर वायर खोल देते हैं तो अभी ये इसको खोलेंगे, ये इसका डीजल पंप, ठीक है। बहुत ही ईजी है एक्ट्रेस का डीजल पंप खोलना। ये ऊपर 2 स्क्रूप से ये 2 आप वायरें खोल लेनी है। उसके बाद में ये 17 से या आपने इसका पाइप या मसूरा, और ये 2 बोल्ट हैं इसके 10 का मीनिंग का इसको लगेगा, ठीक है। ये 2 बोल्ट हैं, ये देखें, ये सही है, और खोल के इसको बाहर निकाल लेना है। बहुत ईजी है, इसका कोई मुसीबत मुश्किल नहीं है, ठीक है। यही प्रॉब्लम थी। वीडियो पसंद आने की सूरत में चैनल को सब्सक्राइब किया करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्दी पहुंच सके, और दोस्तों के साथ शेयर करें। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़। अपना ख्याल रखिएगा और हमारे चैनल का भी। ये डीजल पंप बाहर निकाल लिया है, कल ही बन के आया है, ठीक है। दोबारा लगे हैं भेजने। ये है डीजल पंप, ठीक है। ये एक्ट्रेस का डीजल पंप होता है, ठीक है। 6 हेड के 6 डीजल पंप अलग से। ये देखें जी, इस एक्ट्रेस का जो आपको प्रॉब्लम बताया था, ठीक है ना, कि डीजल पंप की अगर वायर निकाल देते हैं तो साउंड नहीं आता है। ये रेडी हो गई है। इसमें जो फॉल्ट निकला है आपके साथ वो भी शेयर करते चलें। हम लोगों ने इसका ये वाला हेड का जो इंजन है ना, ये 3 बार खोला, ठीक है ना, 3 बार खोला, सब चीज़ चेक की इसको, मगर कुछ नहीं मिला, ठीक। आखिर चेक करते करते ये देखें, इसका हेड भी चेंज कर दिया हम लोगों ने, ठीक है। हेड भी इसमें और लगाया, मगर आखिर करते करते ये जो होती है ना केम के ऊपर, ये जो डावल चलती है टेपेट राड के नीचे, ये देखें, ये वेल्डिंग करके निकाली है। ये देख रहे हैं, ये वेल्डिंग करके निकाली है अंदर से। ये देखें, ये अंदर से वेल्डिंग करके निकाली है। ये अब मैं दिखा पाऊँ तो ये देखें, ये यहाँ पे ये बॉल बेरिंग जैसा रहता है। मैं एक दफ़ा लाइट बंद करूँ ताकि ये देखें, ये बाउल जो बेरिंग जैसा ऊपर आपको नज़र आ रहा है ना, ये सारा खा गया है, ये घूमा नहीं। लाइट बंद कर रहे हैं, ये देखें, अब आपको वाज़ेह हो जाएगा। ये जो बाउल है, ये जो बेरिंग है, ये बेरिंग ये देखें ऐसे घूमता है। ये घूमा नहीं, किसी वजह से ये जाम हो के फंस गया, ठीक है। ये देखें, ये सारा राउंड रहता है। ये देखें, जहाँ खड़ा हुआ वहीं पे ही खड़ा रह गया। इसने केम को भी बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया, और देखें इसकी हालत क्या हो गई है, आप देख सकते हैं। ये देखें, जहाँ खड़ा हुआ वहीं खड़ा रह गया, ठीक है ना। इसने राउंड नहीं किया, ये जाम हो गया। ये देखें, अब लाइट में ज़रा आपको मैं दिखा पाऊँ तो ये देखें, ठीक है। तो बाकी सब चीज़ें तो हम निकाल के, कनेक्टर राड वगैरह भी निकाल के चेक किया, ठीक है। और बेरिंग वगैरह भी मेन के उसके मुतहर्रिक के चेंज कर दिए थे, सभी का मुतहर्रिक गियर वो भी कर दिया। ये देखें, ये खा गया, जिसकी वजह से जब ये एक ही जगह पे खड़ा होकर चलता था ना, तो जो टैपेट राड है ना, वो दोनों एक साथ ऊपर नीचे आते थे, क्योंकि ये राड छोटा हो गया था।
जिसकी वजह से वो इनटेक और आउटलेट जब एक ही बार में वाल ओपन होते थे और क्लोज़ होते थे ना, तो वो साउंड बहुत ज़्यादा, यानी कि शोर का, पटाखे की आवाज़, जैसे अंदर बम चल रहा हो, इस तरह की आवाज़ आती थी। ठीक है, आखिर करते करते तो ये फ़ाल्ट मिला, फिर ये निकल नहीं रहा था। ठीक है, फिर इसको ये देखें वेल्डिंग करके, ये वेल्डिंग करके इसका जरगीना बना के ये वेल्डिंग करके निकाला है। ठीक है, ये अंदर इसके राड डाल के इसको अंदर से वेल्डिंग किया है और इसको वेल्डिंग करके निकाला है। ठीक है, ये फ़ाल्ट था, बहुत समझ नहीं आया, 2 दिन इसमें हम लगे रहे मुसलसल। ठीक है, 3 बार इसका हेड खोला हम लोगों ने, मगर इसकी तरफ हम लोगों का ध्यान ही नहीं जा रहा था। ये इसलिए फंस गया था, ये इसकी पिन, ये देखें यहाँ पे जो लाक होता है, ये लाक गिर गया था। ठीक है, ये जब लाक गिर गया तो ये अपनी जगह से घूम गया, जब घूम के ये टेढ़ा होकर खड़ा हो गया ना, तो वहाँ पे ये कटिंग होता रहा, ये देखें। ठीक है, इसकी यहाँ पे पिन होती है, लाक होती है, काटर होती है, वो काटर गिर गई थी जिसकी वजह से ये घूम गया। तो ये था इसका फ़ाल्ट। ठीक है, ये गाड़ी अभी मैकेनिक की तरफ से रेडी हो गई है और इसकी ट्राई की वीडियो कि ट्राई के दौरान गाड़ी फंस गई, ये वही गाड़ी है, ट्राई के दौरान फंस गई थी। इसका वो ताशिका काम नहीं कर रहा था। ठीक है, जिससे आगे वाले जो टायर हैं, यानी कि बैक वाले डिफरेंस के जो आगे वाले टायर हैं वो काम नहीं कर रहे थे, तो ये फंस गई थी। तो फिर आपको दिखाया था कि कैसे हम लोग इसको निकाल के लाए। ये देखें, ये बैक वाले डिफरेंस का ये ताशिका काम नहीं कर रहा था, इसमें आगे हम लोगों ने रबर वगैरह डाला है, तो ये ठीक हो गया। तो वो भी आपके साथ शेयर किया था कि इसे हम कैसे निकाल के लाए। तो हमने ये 3 बोल्ट खोल के इसमें हम लोगों ने फ्री नट दिया है, इसको टाइट किया और ये गाड़ी खुद ब खुद बाहर आ गई। ये गाड़ी 6x6 है, ये देखें इसका डबल का गियर। ठीक है, और पहले ये इसका जो गैलन था वो ऊपर वाला था खड़ा हुआ, जो ऊपर ऐसे खड़ा होता है, जैसे ये पड़ा, इसका गैलन उतार के फेंक दिया। अब इसको यहाँ गैलन लगना है, यानी अब इसको यहाँ गैलन लगेगा घुमाने के पीछे, और यहाँ पे इसका गिरपा लगेगा। ठीक है, यानी कि फ़िल्टर हवा वाला यहाँ लगेगा। ठीक है, पहले इसको फ़िल्टर हवा ऊपर खड़े वाला था, ये वाला। तो मज़ीद अच्छी वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन दुनिया में सबसे पहले आपको मिल सके। ठीक है, तो हम और हौसला अफजाई के लिए हमारी एक लाइक कर दिया करें और दोस्तों के साथ शेयर किया करें। शेयर करने से ये होता है कि जो दूसरे आदमी हैं, जो यार दोस्त हैं हम लोगों के, उन तक ये वीडियो पहुंच सके और वो जो कि अभी नए मैकेनिक हैं उनको फ़ाल्टों की समझ आ सके गाड़ियों की। इसलिए हम लोग तफसीली वीडियो बनाते हैं, तो इसे शेयर ज़रूर किया करें। तो अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।